हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल व्यू अमेजिंग इंडिया। आज हम आए केसरवाल वाटरफॉल जो कि है वर्ना में। वर्ना डाबोलिम एयरपोर्ट से अराउंड 12 किलोमीटर्स दूर पड़ता है ये वाटरफॉल, और नेशनल हाईवे पे बिल्कुल पास में ही है। तो इजीली आप यहाँ पे पहुँच सकते हो। गूगल मैप में भी ये इजीली अवेलेबल है, इसका जो लोकेशन है। व्यू काफ़ी अच्छा है इधर का, और मानसून टाइम में आने का ही यहाँ पे मज़ा है। छोटा सा एरिया है बट इंजॉय करने के लिए काफ़ी अच्छा है और सेफ है, इतना ज़्यादा कुछ इधर रिस्क नहीं है। तो चलिए देखते हैं कैसा है ये वाटरफॉल। ये जस्ट एंट्रेंस है इसका। पत्थर जो ये काफ़ी स्लिपरी हो चुके हैं क्योंकि पानी इस पे गिरता रहता है, और काफ़ी ज़्यादा इधर फ्लो है पानी का। लेकिन इतना ज़्यादा रिस्की नहीं था, काफ़ी हमने एंजॉय किया यहाँ पे, खूब मस्ती की। और जो आप देख सकते हो यहाँ पे इतना ज़्यादा कोई लोग आते नहीं है क्योंकि मोस्टली मैक्सिमम लोगों को इस लोकेशन का पता नहीं चलता है, जबकि आप गूगल मैप की हेल्प से यहाँ पे इजीली पहुँच सकते हो। और ये आप देख सकते हो, हल्का सा आपको दिख रहा होगा कैमरा में रेनबो।
यहाँ पे आप इजीली गूगल मैप की हेल्प से पहुँच सकते हो। और ये जो व्यू है ना, ये अमेजिंग है। ये इधर का मेन वाटरफॉल है और थोड़ा आगे जाके भी एक छोटा सा है, तो ये हमें काफ़ी अच्छा लगा। हमने यहाँ पे काफ़ी मस्ती की है। वैसे तो यहाँ पे ज़्यादा रश नहीं होता क्योंकि मैक्सिमम लोगों को जो है इसका पता नहीं है, इतना बड़ा लोकेशन नहीं है। लेकिन फिर भी फैमिली या फ्रेंड्स के साथ एंजॉय करने के लिए काफ़ी अच्छी जगह है। और यहाँ पे आप डबल एम एयरपोर्ट से गूगल मैप की हेल्प से इजीली पहुँच सकते हो। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे काफ़ी मस्ती करने के बाद अभी हुआ है हमारा वापस जाने का टाइम और चलते हैं डाबोलिम वापस। काफ़ी हमने यहाँ पे एंजॉय किया, काफ़ी टिकटॉक वीडियोस बनाए। इंस्टाग्राम पे आप हमें फॉलो कर सकते हो। और इसके बाद हम जाने वाले हैं दूसरे वाटरफॉल पे। आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। और अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और ऐसी अमेजिंग प्लेसेस हम आपको दिखाते रहेंगे। थैंक यू।